खांसी सर्दी कफ है तो गोलियां लेकर जो कफ मिटाते हैं तो उनका कफ सूख जाता है, फिर बारीक कण इकट्ठे हो जाते, ब्लॉकेज बनता है, हार्ट अटैक बनता है, ब्रेन ट्यूमर बनता है, कमर ट्यूमर, शरीर का ट्यूमर बन जाता है। इसलिए सर्दी मिटाने के लिए अंग्रेजी दवा की गोली भविष्य में नुकसान करती है। भूल कर भी बच्चों को इन गोलियों के गुलाम मत बनाओ। बच्चों को भी कफ संबंधी बीमारियां होती, साल में 3 बार बच्चों की बीमारियों का मौसम होता है, तो कफ की प्रधानता है। तो जो कफ सिरप बच्चों को पिलाएं तो डॉक्टर के यहाँ जाना नहीं पड़ेगा। बच्चे को गड़बड़ हुई है तो कफ सिरप पिला दिया थोड़ा सा, 1-2 दिन 3 दिन, बस ठीक हो जाएगा बच्चा। कोई अंग्रेजी दवा की जरूरत नहीं रहेगी। उल्टी हो गई, दस्त हो गए, कोई चिंता की बात नहीं, कफ सिरप है। हरिओम। कफ सिरप सभी प्रकार के श्वास नली के विकार, सर्दी, खांसी, दमा तथा सूखी खांसी में अत्यंत लाभकारी एवं सभी आयु वर्ग के लिए उपयोगी।